गाइस हमारे पास एक एमआई का एलईडी बनने के लिए आया है। इसमें साउंड का प्रॉब्लम, इसको ऑन किए हैं और देखते हैं। थोड़ा वीडियो को स्किप करेंगे क्योंकि वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा। इसमें हम वीडियो प्ले करेंगे यूट्यूब का और साउंड चेक करेंगे, साउंड आ रहा है या नहीं आ रहा है। ये एमआई का 32 इंची एलईडी है। यूट्यूब चालू हो गया और इसमें हम यूट्यूब को प्ले करके देखते हैं। ये चालू हो गया है। इसमें साउंड रिमोट से 100 खुला है लेकिन साउंड आ नहीं रहा है इस टीवी में। तो इसको पहले अब हम इस टीवी को खोलेंगे। खोलते हैं और देखते हैं क्या समस्या हो रही है। ये टीवी फर्स्ट टाइम खुल रही है। इस टीवी का बैक खोलते हैं और देखते हैं। मदरबोर्ड में काफ़ी मॉइस्चर है, आप देख सकते हैं। मैं जूम करके दिखा रहा हूँ, काफ़ी मॉइस्चर है। पहले तो हमें स्पीकर चेक करना होगा, स्पीकर ओके है या नहीं है। उसके बाद आईसी से भी ये समस्या होती है साउंड की। गैस पहले तो हम इसके स्पीकर चेक कर रहे हैं और मीटर को हम कंटिन्यूटी पे लगा दिए हैं और स्पीकर का पिन प्लस और माइनस लगा रखे हैं, पर इसमें कोई भी रीडिंग नहीं आ रहा मीटर में। तो फर्स्ट स्पीकर तो ख़राब है। मैंने दूसरा भी चेक कर लिया है, वो भी ख़राब है। तो 100% स्पीकर ख़राब है इसका। वही जो अलग से जो स्पीकर लगा रखा हूँ, ये ब्लैक और रेड वायर लगा है और ये एक स्पीकर लगा है टीवी का। इसको लगाने से अलग से स्पीकर में आवाज़ आ गई तो मतलब आईसी ओके है। फिर 100% श्योर हो गया कि स्पीकर ही ख़राब है, आईसी ओके है इसका, कि अलग से स्पीकर लगा देने के बाद जिसमें साउंड आ रहा है। गाइस ये है पुराने स्पीकर एलईडी के, इसको निकालना है और हम न्यू स्पीकर लगाएंगे। न्यू स्पीकर है। स्पीकर लग चुके हैं। एक समस्या है गाइस, ये जो जैक है, ये जैक और ये जैक, सही से हम दिखाते हैं जूम करके। ये स्पीकर का जैक है और ये मदरबोर्ड से आ रहा है जो जैक, ये मैच नहीं होगा। तो हमें इन दोनों को काट के जैक हटा के कनेक्ट करके फिर चालू करना होगा सेट। जो स्पीकर का कनेक्शन प्रॉपर हो चुका है। यह जैक मैच नहीं हो रहा था तो स्पीकर के कनेक्शन हो चुके हैं गाइस। और इसको अब हम चेक करेंगे टीवी को ऑन करके। टीवी का बैक प्रॉपर तरीके से लगा दिया गया है और इसको सामने से, टीवी को सामने से देखते हैं कैसा साउंड आ रहा है। तो ये सेट ऑन हो रहा है, थोड़ा स्किप करते हैं। सेट ऑन हो चुका है, आगे देखते हैं। हम इसमें वीडियो प्ले करके देखते हैं। यूट्यूब पर विशाल कुमार के नाम से आईडी इसका टीवी में। ओके करते हैं, आगे बढ़ते हैं।
तो म्यूजिक चलाते हैं। वो तो पीछे रह गया। कहाँ से है तू? जयपुर से हूँ। साउंड कंट्रोलर है टीवी, साउंड बड़ा प्यारा है। अलग ही नहीं यार। थैंक यू फॉर वॉचिंग। खून तो वो तो अम्मी है।